वेलकम बैक टू माय कुकिंग चैनल लीनास कुकिंग में आपका बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स। आज मैं आपको ग्रीन चिली चिकन बनाना बताऊंगी और उसे हम लोग हरियाली चिकन के नाम से भी जानते हैं। और मैं आज चिकन बना रही हूँ तो मेरे बड़े बेटे बिट्टू को बहुत मिस कर रही हूँ। बिट्टू बहुत मिस कर रही हूँ तुम्हें। आज मैं चिकन बना रही हूँ। मेरे बड़े बेटे को चिकन बहुत पसंद है और मेरे छोटे बेटे को मटन बहुत पसंद है। दोनों बेटे मेरे बाहर में पढ़ते हैं बट मैं आज बना रही हूँ। बिट्टू तुम ये ज़रूर ट्राई करना। और आइए आप इसके इंग्रेडिएंट के बारे में बता देती हूँ। देखिए ये ग्रीन चिली चिकन बनाने के लिए फ्रेंड्स मैंने ये करीब 500 ग्राम चिकन लिया है। और उसमें जो हमारे मसाले हैं जिसमें ये अदरक का पेस्ट है, ये अदरक का पेस्ट है, ये लहसुन का पेस्ट है और ये हल्दी है और काली मिर्च जिसे मैंने क्रश कर लिया है। ये देखिए ये ग्रीन चिल्ली है, आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। ये देखिए ये नींबू है, इसका जो है रस भी हम डालेंगे। और ये देखिए दही है और ये प्याज और ये देखिए तेज़पत्ता एवं गरम मसाले। और ये जो ग्रीन चिल्ली में सबसे ज़्यादा जो ये मसाले में जो हम ये देखिए धनिया पत्ता है, इसे हम लोग ग्रीन चिल्ली के साथ इसे इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। देखिए ये चिकन में सबसे पहले ये दही फ्रेंड्स ऑप्शनल है, आप डाल सकते हैं चाहे नहीं डाल सकते हैं। ये देखिए हमें दही मिलाया इसमें और ये हल्दी पाउडर है, ये अदरक का पेस्ट है, ये लहसुन और ये देखिए काली मिर्च। और देखिए अच्छी तरह से ये सारे मसालों को देखिए फ्रेंड्स अच्छी तरह से चला करके इसे आधे घंटे के लिए कवर करके छोड़ देना है। इसमें फ्रेंड्स हम लोग नमक नहीं मिलाएंगे। इसे मैं आधे घंटे के लिए इसे मैं छोड़ देती हूँ तो ये मसाले अच्छी तरह से फ्रेंड्स ये मैरिनेट हो जाएंगे। आप चाहे तो इसे फ्रीज में भी रख सकते हैं। कि फ्रेंड्स ये मैंने आधे घंटे के लिए मैरिनेट करके इसे फ्रीज में रख दिया था। ये अच्छी तरह से देखिए हमारे मसाले मैरिनेट हो गए हैं। इसमें देखिए ये धनिया और हरी मिर्च का पेस्ट हमने तैयार किया है, इसको अच्छी तरह से डाल देंगे। और देखिए अच्छी तरह से चला लेंगे। और देखिए ये हरी मिर्च है मेन जो ये चिकन जो ग्रीन चिली चिकन है मेन। देखिए फ्रेंड्स ये ग्रीन चिली मैंने इसे तोड़ करके डाल देंगे। आप स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं और जितना तीखा खाना चाहिए। देखिए ये अच्छी तरह से मिला लेंगे। चलिए इसे हम लोग बनाते हैं। और फिर मैं एक बात और बताना भूल गई कि इसमें हम लोग नींबू का रस जरूर डालेंगे। नींबू का रस इसलिए डालेंगे क्योंकि ये हरियाली चिकन जो है हमारा ग्रीन चिली चिकन है तो इसकी हरियाली बिल्कुल बनी रहती है नींबू के रस के वजह से। तो चलिए इसे हम हो गए हैं। इसमें सारे गरम मसाले को भी थोड़ा क्रश कर देंगे आप लोग। और इसमें तेज़पत्ता गरम मसाले, फिर इसमें कटे हुए प्याज, देखिए जब गरम मसाले अच्छे से थोड़े से तेल के ऊपर आ जाए तो ये हम प्याज डालेंगे इसमें। और प्याज डाल करके इसे फ्रेंड्स थोड़ा अच्छी तरह से भून लेंगे। फ्रेंड्स थोड़ा सा ये प्याज गुलाबी हो जाए, प्याज को बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, थोड़ा सा प्याज गुलाबी हो जाए तो हमारे मैरिनेट किए हुए चिकन सारे इसमें डाल देंगे। और जब हम मसाले मैरिनेट करते थे इसमें नमक पहले से नहीं डालेंगे। देखिए ये सारे और इसे अच्छी तरह से चला लेंगे। और ये जो ग्रीन चिली चिकन है उसे बहुत ज़्यादा आप हाई फ्लेम पे नहीं पकाइएगा। और ये जो है इसे हम एकदम लो फ्लेम पे धीरे धीरे पकाएंगे। अब इसमें नमक ऐड करेंगे, नमक स्वाद के अनुसार। नमक डालने के बाद इसे अच्छी तरह से चला करके और इसे हम लोग ढक देंगे। देखिए इसमें काफ़ी अच्छा कलर आ रहा है।
कलर आया है इस हमारा ग्रीन चिली चिकन और हरियाली चिकन बनकर के तैयार है। इसे आप लोग ज़रूर ट्राई करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। बाय बाय, टेक केयर।